जॉन डियर 5204 स्पेसिफिकेशन, इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे आपने। बने रहो वीडियो में हमारे साथ। 48 HP का ट्रैक्टर है भाई, 3 सिलेंडर और फ्रंट के टायर इसके 7/16 टायर हैं। और स्टेयरिंग की बात करें तो पावर स्टेयरिंग ट्रैक्टर है ये। और ये इसका बोनट दे रखा है, पूरा एक ही बार में खुल जाता है, ये यहाँ से चाबी लगते हैं। और ये लोगो दे रखा है इसका। और ये लाइट है इसकी, स्टाइलिश लाइट। और ड्राई एयर क्लीनर है ट्रैक्टर का। फ्रंट का एक्सल एडजस्टेबल नहीं है। और ये बार कोड वगैरह दे रखे हैं यहाँ पे ट्रैक्टर के। जॉन डियर 5205 मॉडल। और मैक्सिमम PTO पावर लगा हुआ है, ये 30 HP चलेगी, 41 HP तक की। और ये इंजन नंबर और सीरियल नंबर वगैरह दे रखे हैं यहाँ पे इसके ट्रैक्टर के। और ये 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है 48 HP का। और ये इसका फ्यूल पंप दे रखा है। अगली तो 48 HP का ट्रैक्टर है ये। और ये 3 सिलेंडर है। ये बोस कंपनी का इसमें फ्यूल पंप दे रखा है। ये वाटर कूल्ड इंजन है इसका। रोटर बूम है ये ट्रैक्टर, वैल्यू ++3+ है ये। और ये यहाँ पर डीजल फिल्टर और वाटर सेपरेटर दे रखा है। ये डीजल से वो वाटर को अलग करता है। और इसमें एक रिंग होती है रेड कलर की, जो अपने आप ऊपर चली जाती है, तो ये चेंज करना पड़ता है। और ये स्टॉपेज का बटन दे रखा है यहाँ पे। और ये डुअल क्लच में ट्रैक्टर है। और ये सीट शील्ड दे रखी है ताकि ड्राइवर तक गर्मी ना पहुँचे। और ये गार्ड दे रखा है यहाँ पे। और जो है इसका 9+3 का ना 8+3 का गियर बॉक्स है ये। और ये मीटर दे रखा है यहाँ पे इसका। ये जो है इस पर ये टंकी वाला ऑयल है। और ये RPM है इसकी 2100 RPM का ट्रैक्टर है ये। और ये गरमाश वाला मीटर है इसका। और 12 वोल्ट का जो है ट्रैक्टर का ये चार्जिंग पॉइंट दे रखा है, मोबाइल चार्जिंग पॉइंट। मोबाइल यहाँ रख सकते हैं। और ये डिपर के लिए दे रखा है यहाँ पे। और प्लेटफॉर्म की बात करें तो काफ़ी चौड़ा प्लेटफॉर्म है इसका। और ये सीट जो है एडजस्टेबल है और कंफर्टेबल सीट है इसकी ट्रैक्टर की। और ये PTO है 540 चक्कर में इसकी। और पीछे के टायर की बात करें तो वो है 14/9/28 के टायर हैं इसके पीछे वाले। और 60 लीटर की इसकी तेल की टंकी है ये, फाइबर वाली। ये सिग्नल लाइट दी हुई है यहाँ पे। और ये गेज दिया हुआ है ऑयल चेक करने के लिए। ये लाइटिंग सिस्टम के लिए है। और ये यहाँ पे टूल बॉक्स दे रखा है ट्रैक्टर का। और ये लिफ्ट सिस्टम है इसका। और लिफ्ट कैपेसिटी की बात करें तो 1600 किलो की कैपेसिटी इसकी। और ये सीरीज में एक्सल है ट्रैक्टर का। और ये यहाँ पर सैमसंग दे रखी है ट्रैक्टर की। और ये PTO है 540 चक्कर में, सिंगल PTO 6 फाइल PTO है ट्रैक्टर की। और ये डंपर वाली पाइप दे रखी है। और उस साइड पर दिखाऊंगे आपने ट्रैक्टर के। गियर बॉक्स की बात करें तो साइड शिफ्टिंग गियर बॉक्स है इसका, ये यहाँ पे देख सकते हो आप। और ये डिफरेंशियल लॉक दे रखा है ट्रैक्टर का। और ये ऑयल इमरजेंट ब्रेक है ट्रैक्टर के। ये डबल पंप दे रखा है, एक लिफ्ट के लिए है और एक पावर स्टीयरिंग के ऑयल के लिए है। और ये यहाँ पे फ्यूज दे रखा है, काफ़ी सेफ्टी के लिए है ये ट्रैक्टर, वायरिंग वगैरह ना जड़े इसके लिए। और ये इसकी स्लप दे रखी है यहाँ पर। और ये है फिल्टर दे रखा है इसका लिफ्ट वाला। और डबल रोड में इसकी प्रेशर की कटाई है ट्रैक्टर की। और कीमत की बात करें तो 6,70,000 रुपये इसकी कीमत है, अनुमानित कीमत। और फ्रंट का एक्सल जो ट्रैक्टर का एडजस्टेबल नहीं है। अगर वीडियो बढ़िया लगे तो शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट
सब्सक्राइब करो और हमने बहुत अच्छे रहा करो हम किस ट्रैक्टर का रिव्यू करें। धन्यवाद।